हेलो गाइस, राम राम सभी को। कैसे हैं आप सभी। आज मैं बताने वाली हूँ होम रेमेडी। जब भी किसी के घर में छोटे बच्चे होते हैं, उन्हें कोल्ड या जुकाम हो जाता है, तो ऐसे में बच्चों को ज़्यादा मेडिसिन नहीं दी जाती है। तो एक होम रेमेडी है जो मैं हमेशा इस्तेमाल करती हूँ। मैंने क्या किया है, सबसे पहले कढ़ाई या पैन लेंगे, उसमें 2-2.5 चम्मच अजवाइन होती है ना, अजवाइन आपने देखी होगी, ये देखिए, ये अजवाइन है, ठीक है। तो इसको आप लेके अच्छे से भून के, जब तक इसकी स्मेल है वो बाहर ना आ जाए, अच्छे से भूनने के बाद एक सूती कपड़े में लेकर के इसको आप निकाल सकते हैं, ठीक है। इसको बच्चे को देना नहीं है खाने के लिए, सिर्फ आपको ये उसको सुंघाने के लिए देना है, ठीक है। जैसे जब बच्चा आपका बेबी सो रहा हो, है ना, असल में तो ये तभी वर्क करेगा। बच्चे को सोने दें और ये एक ऐसे पोटली बना के तैयार कर लें, ठीक है। अब इसको सूंघ के देखिए, दूर तक बहुत स्ट्रॉन्ग स्मेल आ रही है, ठीक है। तो हमें कोई विक्स, कोई मेडिसिन, कोई सिरप, कुछ भी नहीं देना है। ये हम जस्ट बेबी के पास रख देंगे और इससे क्या होगा, जो भी इसमें से स्ट्रॉन्ग स्मेल है वो बेबी के नोज़ में जाएगी और अंदर तक उसकी जो भी कोल्ड और जुकाम होगा वो सब दूर हो जाएगा। मैं ऑलमोस्ट यही अप्लाई करती हूँ, ठीक है। क्या है, जब भी मौसम चेंज होता है तो बच्चों को ऑलमोस्ट हो ही जाता है। ये देखो, लाइट्स ऑफ की हुई है, मैं चिंटू बेबी से यहाँ ठीक है, यहाँ रखो चाहे यहाँ रखो, इसका कोई भी मतलब साइड इफेक्ट तो नहीं है, हाँ, लेकिन बेनिफिट तो है ही, हमें खाना तो है नहीं। तो जैसे बेबी सो रहा है, जैसे रनिंग नोज़ होती है ना, उसमें ज़्यादा काम करता है। और जैसे बच्चे को स्मेल नहीं आ रही है, ठीक है, नोज़ ब्लॉक हो जाती है, इवन आप ये कह सकते हैं नोज़ ब्लॉक हो जाती है, तब ये बहुत अफेक्टिव है, ठीक है। तो इसको करके देखते हैं और चेक करते हैं कितनी देर में फ़र्क पड़ता है, ठीक है। तो आप जब भी आपको लगे कि आपके बेबी को कोल्ड हो गया है, तो ये छोटा सा होम रेमेडी आप ट्राई कर सकते हैं। इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है और बहुत ही ईजी मेथड है। किचन में सिर्फ 2 मिनट लगते हैं। इसको ट्राई करके ज़रूर देखिएगा और ये बड़ों के लिए भी कारगर है। जब बड़े भी इसको यूज़ करके देखेंगे तो आप देखेंगे कि मतलब छोटे बच्चे हों चाहे बड़े बच्चे हों, दोनों के लिए ही ये बहुत यूज़फुल होता है, ठीक है। अगर आपको ये अच्छा लगे होम रेमेडी तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।